हेलो गाइस, कैसे आप लोग। चलो, मेरा मानना है कि आप सही और स्वस्थ होंगे। तो आज हमारे पास एक गाड़ी आई है होंडा की बेरियो, जो कि इंजन लाइट मतलब चेक लाइट जो है ना बिलिंग कर रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है हम आपको दिखाने वाले हैं। आपको सबसे पहले स्कैनर करके दिखाएंगे तो इसमें प्रॉब्लम क्या है और कौन सा एरर आ रहा है हम आपको दिखाने वाले हैं। तो चलो वीडियो में लास्ट तक बने रहें। हाँ तो गाइस, स्कैनर लगा के देखते हैं। यहाँ पे स्कैनर का सॉकेट आएगा, इसको लगाना है और अपने को ये एरर आ रहा है। ये तो वायरिंग का है, इसका तो कोई फॉल्ट नहीं है वैसा। और ये रैंडम मिसफायर नो टू सिलेंडर प्रॉब्लम इसका यही है। इस वजह से ही वो लाइट बिलिंग हो रही है। तो 2 नंबर सिलेंडर का अपन खोल के देखेंगे उस पर प्रॉब्लम क्या है। और ये लाइट बिलिंग हो रही है अपनी, इसको इंजन लाइट चेक लाइट बोलते हैं। ये बिलिंग हो रही है। तो चलो आपको दिखाते हैं तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, मिसफायर नो टू सिलेंडर क्यों आ रहा है। तो अपन सबसे पहले कोयल देखेंगे इसका। और ये कोयल आता है 2 नंबर कोयल ये है, और इसको चेंज करके देखेंगे। ठीक है, तो इसको खोलना है अपने को। तो इसको चेंज करके आपको दिखाएंगे। इसका बोल्ट इधर से आएगा और इसको खोलेंगे, ये सॉकेट, ये बोल्ट इधर से निकाल करके और ये सॉकेट निकालेंगे और ये सिलेंडर बाहर आ जाएगा अपना 2 नंबर का कोयल। तो इसको चेंज करके अपन दिखाएंगे आपको तो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। फ़िलहाल तो इसका ही है। तो चलो आपको दिखाते हैं, वीडियो में लास्ट तक बने रहे। हम इसको सबसे पहले चेंज कर लेते हैं, चेंज करके आपको दिखाते हैं प्रॉब्लम सॉल्व हुआ। हाँ तो गाइस, जैसा कि आपको मैंने भी दिखाया, 2 नंबर कोयल डालना है इसका, उसी का एरर आ रहा था, उसका कोड आ रहा था और लाइट उसकी वजह से ही बिलिंग हो रही थी। ठीक है, तो अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो जैसा कि आपको बताऊँ मैं, अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें और कमेंट कर लें। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताना कमेंट में। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। जब तक के लिए बाय।